नाउ वी विल बी मूविंग ऑन टू क्वेश्चन नंबर फोर. क्वेश्चन नंबर फोर में आपको दिया हुआ है. ओके, क्वेश्चन थ्री से स्टार्ट करते हैं. लेट अस स्टार्ट फ्रॉम क्वेश्चन थ्री. क्वेश्चन थ्री, अ काइट इज फ्लाइंग विद अ थ्रेड 150 मीटर लॉन्ग. तो हमने कितनी दूरी छोड़ी है? 150 मीटर की ड्रिल छोड़ दी है इस पतंग को. तो 150 मीटर की दूरी लेके ही हमारा पतंग उड़ा जा रहा है. सो दिस इज माय काइट व्हिच इज फ्लाइंग अप. ठीक है, तो ये इधर उड़ गया है एंड 150 मीटर का लेंथ इसने ले लिया. इफ द थ्रेड इज अज्यूम टू बी स्ट्रेच. स्ट्रेच का क्या मतलब है यहाँ पे? ये थ्रेड है ना, जरा भी ऐसा इस तरह से नहीं है या ऐसा नहीं है. थ्रेड एकदम स्ट्रेच्ड है. स्ट्रेच्ड का मीनिंग होता है लाइक दिस, इट इज वेरी स्ट्रेट फ्रॉम हियर टू हियर, इट इज एकदम स्ट्रेट. बोलो समझ में आ गया सबको? सो दिस इज व्हाट डू दे मीन बाय अज्यूम टू बी स्ट्रेच एंड मेक्स इन 60 डिग्री विद द हॉरिजॉन. तो ये जमीन है और जमीन के साथ में इसका जो एंगल बन रहा है, दिस एंगल इज 60 डिग्री. Find the height of the kite above the ground. So at what height is my kite flying above the ground? So what will I do? I'll make this triangle name as A, B, and C. And here we can see. Okay, चलो. अब मुझे इसके अंदर में फिर से वही चाहिए. बताना है किसी को? Who will let me know what are the values? Okay, not Dev. Every time. कोई एक और बताएगा. Aryan, बता. इसमें ये क्या हो जाएगा? BC will be what? Base. And hypotenuse. So now look, what do I want to find? I want to find the height of the kite. This is what I want to find from the question. Now look at this. In this question, we have got two things. Number one is the hypotenuse, and number two is the perpendicular. Right? So we have got the two things to be done over here. इन दोनों में हमको ध्यान रखना है. नाउ लेट अस स्टार्ट. ओके, नाउ आई विल स्टार्ट द क्वेश्चन फ्रॉम हियर. व्हिच फंक्शन डू आई नीड टू सॉल्व दिस? Perpendicular upon hypotenuse. What is that? Sine theta. Sine theta. So, sine 60 degree, which is equals to perpendicular, that is AB, and hypotenuse, that is AC. Sine 60 degree is root 3 by 2, and AB, as we can see here, is the height that I need to find. And BC, which is hypotenuse, is 150. अब होगा क्या? ये यहाँ पर मल्टीप्लाई हो जाएगा. Can you see that? So root 3 into 150 divided by 2 is my height. So I can easily calculate the height. Height will be 2 ones are 75. So root 3 into 75. Root 3 का value you have to keep it in mind. It is 1.732. Into 75. Come on, all of you can do this and get the answer for yourself. That will be your height of the kite above the ground in meters. Okay, did you all understood this? Yes, sir. Now again, question number four. A kite is flying at a height of 120 meters. So this is the height of the kite from the level ground. If it is attached to a string which is inclined to the ground at 60 degree from the horizon, find the length of the string. Ye humko iska length find karna hai. Theek hai? So this is what I have to do. Now once again I can see over here what function I am supposed to use. Sine theta. So this is what I have to make a decision. So I'll name this. Pehle hum isko naam likh dete hain. Let me call this triangle as A, B, C. This is 90 degree. So sine 60 degree is equals to what?
120 upon L. So sine 60 root 3 by 2 is equals to 120 by L. So your L will be 120 into 2 divided by root 3. So L will be, you know, 4 threes are hota hai. So ye ban jayega root 3 into 40 into 2. Okay, now you have to multiply all this. So your L is equals to 42 is 80. 80 into root 3. So that will be 80 into 1.732. ये कैलकुलेशन करेंगे आप तो आपका लेंथ मिल जाएगा दैट टू इन मीटर्स. नाउ देखो 120 का कैलकुलेशन मैंने कैसे किया है. 120 को हम 3 इंटू 40 लिख सकते हैं, ठीक है. सो 3 को मैं क्या लिख सकता हूँ, रूट 3 इंटू रूट 3 इंटू 40. आई ऑलरेडी हैड समथिंग कि इसको रूट 3 से डिवाइड करना है पूरे को. सो नाउ आई होप यू अंडरस्टूड यहाँ पे क्या हुआ, ये रूट 3 और ये रूट 3 कैंसल हो गया तो हमारे पास 40 रूट 3 बच जाता है. ये आप इधर देख सकते हो. इज दैट क्लियर टू एवरीवन? यस. या यू कैन नोट दिस और टेक अ स्क्रीनशॉट. वी विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. Good. Now question number 5. In triangle ABC, they are already saying ke ye triangle hi hai. ठीक है, angle A is equals to 90. तो मैं एक triangle बना ही देता हूँ. Triangle ABC. ठीक है, angle A ये कितना है, 30 है. ठीक है, ये B है और ये C है. सो इन ट्राइंगल ए बी सी राइट एंगल डेट B. ठीक है, तो बोला है B पे राइट एंगल है ये. सो इट इज राइट एंगल डेट B. यू हैव बीन गिवन दैट BC इज व्हाट, BC का वैल्यू आपको दे दिया है 8 सेंटीमीटर. Find the remaining sides and angles. Okay, so मुझे ये भी find करना है, ये भी find करना है और ये angle भी find करना है. So let us start. ये मुझे दिया हुआ है, first I want to find this. तो कौन सा function लगेगा? 10-30 degree perpendicular upon base. Is that clear? 10-30 का value 1/√3. So perpendicular is 8 and base is how much? AB. वो हमें find करना है. So AB will be 8√3. समझ आ गया आप लोगों को? So this is your AB first of all. अभी दूसरा हम find करते हैं. After AB, if I want to find AC, ये 80 रखूंगा मैं और ये AC find करना चाहता हूँ. तो साइन लग जाएगा, साइन 30 विल बी बीसी अपॉन एसी. साइन 30 1/2, बीसी कितना है हमारा 8 और एसी हम फाइंड करना चाहते हैं. सो एसी विल बी 8 × 16 सेंटीमीटर. तो ये सेकंड भी हमने फाइंड कर दिया, मतलब ऑल द साइड्स आर देयर. नाउ वी वांट एंगल. एंगल तो हम एंगल सम प्रॉपर्टी लगा देंगे तो भी हो जाएगा, ठीक है ना. एंगल सम प्रॉपर्टी, एंगल ए प्लस एंगल बी प्लस एंगल सी कितना होता है, 180 डिग्री. सो देखो एंगल ए कितना है, 30 प्लस एंगल बी प्लस 90. हाँ बी इज 90 या बी. सो देखो ये थोड़ा सा इधर बनाता हूँ मैं लाइन. हाँ ए का वैल्यू है 30, बी का वैल्यू है 90 और एंगल सी हमें फाइंड करना है विच इज 180. नाउ गो अहेड एंड डू दिस. कितना सिंपल है, 180 इन दोनों को प्लस करेंगे तो माइनस 120. सो एंगल सी इज इक्वल्स टू 60. दिस इज हाउ यू विल बी सॉल्विंग दिस क्वेश्चन.
we can also write it in the figures and then after that you have to write a statement. So statement mein tumko likhna hai aisa AB is equals to 8 root 3, AC is equals to 16 and angle C is equals to 60 degree. You have to write the statement. In this given sum, it has been given that you have got a rectangle ABCD. So let me draw a rectangle ABCD. So here is my rectangle ABCD. Now, I even have a diagonal over here. AC diagonal be connected. Now look, in this it has been given AB aapka 12 hai. ठीक है एंगल बी ए सी यानी ये एंगल आपका 30 डिग्री है कैलकुलेट द लेंथ ऑफ बी सी ये मुझे फाइंड करना है एंड डायगोनल ए सी तो दिस आर द टू थिंग्स दैट आई नीड टू फाइंड इन दिस क्वेश्चन सो ऑल ऑफ यू आर गेटिंग दिस इसमें क्या करना है आपको पता चला सो लेट अस स्टार्ट एंड व्हाट विल आई अज्यूम दिस अब देखो मैं इसको ऐसे अज्यूम कर लूंगा कि ये मेरा ट्राइंगल है ऐसे करके हम सोच के चलेंगे इसको सो दिस इज द ट्राइंगल आई विल अज्यूम इट लाइक दिस ओनली कि हमको ट्राइंगल ही दिया है ए बी और सी ठीक है ये एंगल है 30 डिग्री ये है 12 ये मुझे फाइंड करना है ये मुझे फाइंड करना है ये 90 डिग्री सो दिस इज हाइपो दिस इज परपेंडिकुलर सो कम ऑन पहले हम लगा लेते हैं cos 30 degree तो वो क्या हो जाएगा base upon hypotenuse means 12 upon AC so that is root 3 by 2 will be 12 upon AC कितना आसान है मजेदार है ये वाला चैप्टर तो so 12 into 2 divided by root 3 12 को मैं क्या लिख सकता हूँ 4 into 3 so root 3 बच जाएगा 4 2s are 8 so our answer will be 8 root 3 so calculations have to be strong now you want to find bc to aap ek kaam karo is bar aap laga lo sin ya 10 ka use karo na 10 will also be fine agar hum laga lete hain 10 30 degree then also I can get this 10 30 will be perpendicular upon base matlab bc थोड़ा स्क्वीज करके लिखते हैं सो 10 30 विल बी बीसी अपॉन एबी सो 1 बाय रूट 3 बीसी का वैल्यू कितना है वो हमें फाइंड करना है एबी का वैल्यू है 12 सो 12 बाय रूट 3 कितना हो जाएगा बताओ 4 3 होता है ना 12 तो 4 और 3 और 1 रूट 3 कैंसल सो 4 रूट 3 इज योर आंसर इज दैट क्लियर सो देखो हमने ए सी भी फाइंड कर लिया हमने बी सी भी फाइंड कर दिया दिस इज हाउ वी आर गोइंग टू डू दिस